إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم حاضرين جمع اسلامی بھائیوں بزرگوں نوجوانوں عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید کی ایک سورہ سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 3 کا ایک ٹکڑا آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے جس ٹکڑے کو آپ کئی موقعوں سے کئی بار کئی طریقے سے سنتے رہتے ہیں اور جس کا معنی مفہوم جس کا ترجمہ بھی تقریباً آپ کو معلوم ہے. اللہ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، آج کے دن میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. واتممت علیکم نعمتی، اور اپنی نعمت کو میں نے تمہارے اوپر مکمل کر دیا، اس کا اتمام کر دیا. ورضیت لکم الاسلام دینا، اور میں نے اسلام کو تمہارے لیے دین کی حیثیت سے پسند کر لیا، اس کا انتخاب کر لیا. اس آیت کے اندر بنیادی طور سے تین باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ دین مکمل ہے، اس میں کسی بھی قسم کے اضافے کی زیادتی کی کوئی گنجائش نہیں. دنیا کے اندر دین کے نام پر دین کے ماننے والے جو بھی کام کریں وہ اسی دین کا حصہ ہونا چاہیے، کوئی الگ سے چیز نہیں ہونی چاہیے. یہ دین مکمل ہونے کا معنی ہے، یہ مفہوم ہے. اگر دین کے نام پر ایکسٹرا کوئی چیز، کوئی زیادتی والی چیز، کسی اضافے پر عمل کیا جاتا ہے تو ایسی صورت میں اسے بدعت کہا جائے گا. پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد، کہ جو ہماری اس شریعت میں، ہمارے اس امر میں، ہمارے اس دین میں کوئی نئی چیز لے کر کے آئے جس پر ہماری مہر نہیں ہے، جس پر ہمارا نام نہیں ہے، فہو رد، وہ مردود ہے، وہ ریجیکٹ کر دی جائے گی. یہ پہلی بات کہ دین مکمل ہے، دین میں کسی بھی قسم کے اضافے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اگر کوئی بندہ یہ مانتا ہے چاہے اپنے عمل سے یا اپنی زبان سے کہ دین مکمل نہیں ہے، اس کے اندر وہ آئے دن نئی نئی چیزیں ایڈ کرتا رہتا ہے، شامل کرتا رہتا ہے، گویا کہ وہ اللہ پر الزام لگاتا ہے کہ اللہ نے جھوٹ میں اعلان کیا کہ دین مکمل، گویا کہ وہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر الزام لگاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے دی گئی ذمہ داری کو پوری نہیں کی اور آپ نے مکمل دین ہم تک نہیں پہنچایا. تو ہمارا سب سے پہلا عقیدہ یہی ہونا چاہیے کہ دین مکمل ہے. دوسری بات اس آیت کے حوالے سے کہ اللہ نے اس دین کو نعمت کہا ہے، اس دین کو
इसे मजहब को, शरीयत को नेमत का वअतममतु अलैकुम नेमती, और हमारे लिए दुनिया में आने वाले इंसानों के लिए इस्लाम से बढ़कर के कोई नेमत नहीं, इस्लाम से बढ़कर कोई नेमत नहीं। और ये अजीम नेमत, इतनी अजीम नेमत कि दुनिया भर का ख़जाना आपके पास हो और किसी के पास सिर्फ ये दीन हो, ये ईमान हो, तो आपके पास दुनिया भर का ख़जाना भी उसके उस दीन, उस इस्लाम का मुकाबला नहीं कर सकता। अल्लाह ने इसको कुरान में कई जगह जिक्र किया। तीसरी बात जो इस आयत में है, वरज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना, अल्लाह ने कहा कि मैंने इस्लाम को दीन की हैसियत से तुम्हारे लिए पसंद कर लिया, अब इसी दीन पर तुम्हें चलना है, इसी दीन की बातों को इख्तियार करना है, इसी दीन के कानून और इसकी तमाम तर चीज़ों शर्तों के मुताबिक तुम्हें ज़िंदगी गुजारना है। इसके अलावा कोई दीन इख्तियार करते हो, अल्लाह कहते वमन यबतगी गैर अल-इस्लाम दीनन फलन युक़बल मिन, कि जो भी बंदा इस्लाम के अलावा किसी और दीन को तलाश करता है, उसको मानता है, उसको फॉलो करता है, फलन युक़बल मिन, अल्लाह कहते हरगिज उसकी तरफ से वो दीन और उसके आमाल कबूल नहीं किए जाएंगे। अब ये तीनों बातें जो उसूली बातें, जो बुनियादी बातें हैं, ये आपने जान लिया। अच्छा, एक बात इसमें ये भी आप जान लें कि अल्लाह ने जो दीन, जो मज़हब इस्लाम हमें दिया है, ये कोई नया दीन नहीं है जो प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने दिया। आप देखें आए दिन मीडिया पर इस तरीके की बातें चलती हैं कि इस्लाम सिर्फ 1400 साल पुराना दीन है, जिसको लेकर के मुसलमानों के प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। ये आए दिन प्रोपेगंडा करते हैं और इस बात को लेकर के अपने धर्म के बारे में बता, हमारा धर्म बहुत पता नहीं कितने हजार और करोड़ साल पुराना है और इस्लाम तो सिर्फ अभी 1400 साल पुराना दीन है। जबकि अल्लाह ने सूरह शूरा के एक आयत में कहा, शरअ लकुम मिन दीन मा वस्सा बिही नूह वल्लज़ी औहैना इलैक وَمَا وَصَّيْنَا بِهِ إِبْرَاهِيمَ وَمُوسَى وَعِيسَى أَنْ أَقِيمُوا الدِّينَ وَلَا تَتَفَرَّقُوا فِيهِ, اللہ کہتے ہیں کہ اے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, ہم نے آپ سے پہلے ابراہیم کو, موسیٰ کو, نوح کو, عیسیٰ کو, ان سب کو بھی یہی دین دیا جس کا نام اسلام تھا, جس کا نام اسلام تھا, اور ہم نے کہا اس دین کو اختیار کرو, اس میں تفرقہ بازی مت کرو. کیا پتا چلا, یہ دین, ये मज़हब जिसका नाम इस्लाम है, ये तब से है जब से इंसान है, ये तब से है जब से ये दुनिया है, और इस्लाम से पुराना धर्म, मज़हब, दीन, शरीयत, कानून इस दुनिया के अंदर और कोई नहीं है। इसलिए कि अल्लाह का दीन है, ये अल्लाह का धर्म है और ये अल्लाह का मज़हब है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद के अंदर इसका जा बजा तज़किरा किया है। ये तमहीदी बातें, बुनियादी बातें मैंने आपके सामने रखी। शाबान का महीना चल रहा है, आज उसकी 12 तारीख है। दो दिन के बाद हमारे अपने मुसलमान भाई इसी दीन के नाम पर, इसी शरीयत के नाम पर, इसी कानून के नाम पर ऐसी ऐसी बिदअतें अंजाम देंगे जिनका तसव्वुर सहाबा के यहां नहीं था। शाबान के ताल्लुक से एक बात सिर्फ जो है वो साबित है, या ज्यादा से ज्यादा आप कह सकते दो बात। वो बात क्या है, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने में रोज़ा रखा, ज़्यादा से ज़्यादा रोज़ा रखा। क्यों, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल हुआ, आप इस महीने में बहुत रोज़ा रखते, बाज़ दफ़ा ऐसा लगता था कि आप पूरे महीना रोज़ा रखेंगे, अक्सर दिन आप रोज़ा रखा करते, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये वो महीना है जो रजब और रमज़ान के दरमियान आता, जिसमें लोग नेकियाँ करने से गाफिल हो जाते हैं। रजब हुरमत वाला महीना है, उसका ख्याल करके लोग नेकियां करते थे। रमज़ान नेकियों का मौसम बहार है, रमज़ान में ज़्यादा नेकियां लोग करते हैं। बीच में शाबान का महीना आ जाता है जिसमें लोग नेकियां करने से गाफिल हो जाते, इसलिए मैं इसके अंदर नेक अमल करता हूँ। याद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वजह बयान की। दूसरी वजह क्या बयान की कि ये वो महीना है जिसमें बंदों के अमाल अल्लाह के यहाँ पेश किए जाते हैं। وانا احب ان يرفع عملي وانا صائم, और मुझे ये बात पसंद है कि जब मेरा अमल अल्लाह के यहाँ जाए तो मैं रोज़े से रहूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस महीने में इसी बुनियाद पर ज़्यादातर रोज़ा रखते थे और आपने अपनी उम्मत को तालीम दी। इसके पीछे एक वजह यह भी है क्योंकि आने वाला महीना रमज़ान का है, रमज़ान में आपको फ़र्ज़ रोज़े रखने, तो शाबान में एक आदत लग जाएगी आपको
कि आपने रोजा रखा, आपको आदत रहेगी तो रमजान में आपको दुश्वारी नहीं होगी। वरना रमजान में क्या होता है, पहला दूसरा तीसरा रोजा आपको ज्यादा महसूस होता है, कभी भूख कभी प्यास कभी कुछ कभी कुछ, आपको ज्यादा वो रोजे महसूस होते हैं। लेकिन पहले से अगर आपकी आदत है शाबान में रोजा रख करके, तो फिर ऐसी सूरत में आपको ज्यादा महसूस रमजान के रोजे नहीं होंगे और आसानी के साथ आप रोजे रख जाएंगे। तो ये एक बात है जो साबित है। एक और बात साबित है जिसके सिलसिले में बाज़ उलमा का कलाम भी और अक्सर लोगों ने कहा कि वो बात सही नहीं है, वो क्या कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इस महीने की 15वीं तारीख को तमाम लोगों को माफ कर देता है सिवाय शिर्क करने वाले और आपस में एक दूसरे से नफरत करने वाले को। बाज़ उलमा ने इसको सही भी कहा है, बाज़ उलमा ने इसको जो है ज़ईफ कहा है और अक्सर उलमा की यही राय है। तो अगर इसको सही मान भी लिया जाए तो इससे शाबान की 15वीं तारीख की कोई फजीलत साबित नहीं होती। भाई अल्लाह एक काम करता है, वो अल्लाह का काम है, वो अल्लाह का काम, आपको अल्लाह ने ये नहीं कहा कि आपको ये करना चाहिए, ये खसूसी काम करना चाहिए, ये करना चाहिए, ये करना चाहिए। ये बात आपने जान लिया। तो अब आइए मौजूदा दौर के मुसलमानों के ताल्लुक से सूरत हाल आपको बताते हैं। और दरअसल बिदातों का तस्करा करना मकसूद नहीं, बल्कि उसके पीछे पैगाम क्या है, हमें करना क्या चाहिए, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान क्या किया है, आपने कहा क्या है, आपने किया क्या है, आपका अमल क्या है, आपके सहाबा का अमल क्या था, ये दरअसल हमें जानना है ताकि अपना मुहासबा हम कर सकें। सबसे पहली चीज़, हमारे यहाँ शाबान की 15वीं रात को, जो हमारे हिसाब से इस महीने के हिसाब से इतवार का दिन ख़त्म होगा, सूरज गुरूब होगा, उसके बाद 15वीं रात शुरू हो जाएगी, संडे को 15वीं रात शाम को शुरू हो जाएगी। अब इस रात को हमारे भाई क्या करते हैं, नंबर एक जागते हैं पूरी रात, नंबर दो मस्जिदों को सजाते हैं, नंबर तीन पूरी रात जाग करके या तो क़याम करेंगे या तो एतिकाफ़ करेंगे या तो जो है दीगर इबादतों में मशगूल रहेंगे। इसके पीछे दलील क्या देते हैं, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कहा है, ऐसा किया है, ऐसी दलीलें जो ज़ईफ़ हैं, जो सही नहीं, जो सही नहीं। अच्छा, इसी रात में एक काम ये करते हैं कि कब्रों की ज़ियारत करने के लिए जाते हैं, उस पर हम आगे बात करेंगे। तो ये काम मस्जिद में रह करके करते, क़याम करना, एतिकाफ करना, क़याम और जो है ऐसे पूरी रात जागना और इबादतों में दुआओं में मशगूल। बाज़ मस्जिदों में आप देखें कि बाहर से उलमा को बुलाया जाता है, पीर टाइप के लोगों को, और फिर जो है वो दुआओं का एहतमाम किया जाता है। दुआ, ये साहब दुआ कराएंगे, अल्लाह के वली हैं, बुजुर्ग हैं, पीर हैं, ये दुआ कराएंगे और फिर जो है हमारी दुआएं अल्लाह के यहाँ कबूल होंगी। बाकायदा दुआओं का, इज्तिमाई दुआओं का एहतमाम किया जाता है। और इस पर देखें मस्जिदें सजाई जाती है, कुमकुमे और न जाने क्या क्या, ये सब कहाँ, ये शरीयत का हिस्सा है। आप तसव्वुर करें, ये मुसलमान कर रहे हैं, हमारे अपने भाई कर रहे हैं जो इसी दीन के मानने वाले। आप कोई एक मिसाल सहाबा से लेकर के आए, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर के आए, समझने की बात, हम समझते नहीं। दीन के नाम पर कोई भी काम कर लेते, उसूल है दीन का हिस्सा नहीं, कितना ही अच्छा काम क्यों ना हो, आपको नहीं करना, आपको नहीं करना है। पूरी रात जागना अच्छी बात है, क़याम करना अच्छी बात, एतकाफ करना अच्छी बात है, लेकिन जिस रात को खास करके आप ये काम कर रहे हैं, उस खास काम के लिए दलील चाहिए, उस खास रात के लिए दलील चाहिए। भाई शबे कदर में आप जागते हैं, आपको कोई बुरा नहीं कहता, रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में आप जागते हैं, आपको कोई बुरा नहीं कहता, आपको कोई ये नहीं कहता कि ये बिदात है। क्यों? इसलिए कि प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो काम किया, सहाबे किराम ने काम किया है, सलफ़े सालेहीन ने वो काम किया है, और बाकायदा तवातुर से बाकायदा साबित है उलमा के जरिए और अहादीस के जरिए कि जागना चाहिए। लेकिन शाबान की 15वीं तारीख की रात को जागना, ये सलफ से साबित नहीं है, सलफ़ से साबित नहीं है। मस्जिदों को आबाद करना, मस्जिदों को खूबसूरत बनाना, ये सहाबा किराम का, सलफ़े सालेहीन का तरीक़ा नहीं था, लिहाजा ये अमल बिदात शुमार किया जाएगा और ऐसी बिदातों से हमें बचना चाहिए। दूसरी बात वो ये कि शाबान के 15वीं तारीख के दिन को, यानी रात ख़त्म होगी तो दिन में लोग रोज़ा रखते हैं, दिन में लोग रोज़ा रखते हैं। अच्छा, रोज़ा रखते हैं और इस दिन को ईद का नाम देते हैं। आजकल ईदों में इजाफा हो रहा, आए दिन हर एक नई ईद आ रही है हमारे यहाँ मुसलमानों के दरमियान, तो इसको ईद का नाम देते हैं। या तो उसको ईद का नाम दे लो या तो रोज़ा रख लो। क्यों? इसलिए कि हमारी शरीयत ईद के दिन रोज़ा रखना हराम कहती है।
आप ईद के दिन रोजा रख रहे हैं, एक तरफ ईद कह रहे हैं और दूसरी तरफ रोजा रख रहे हैं, तो एक आप इसीलिए कहते ना बिदात बांझ नहीं होती, बिदात बांझ नहीं होती, हर आए दिन आए साल नई नई चीजें उसमें ऐड होती रहती, जबकि सुन्नत अपनी जगह पर कायम रहती, सुन्नत अपनी जगह पर कायम रहती, उसमें कोई इजाफा नहीं किसी तरह की। भाई मुहर्रम के हम दो रोजे रखते हैं, कोई इजाफा नहीं, आए साल हम तीसरा रोजा नहीं रखते, चौथा रोजा नहीं रखते, अरफा का एक रोजा हम रखते हैं साबित है, ऐसे ही और दीगर सुन्नतें आप देख लें, जबकि बिदात आए दिन नई नई चीजें उसमें शामिल होती रहती। ये वही आलिम इस साल आएगा मुहर्रम के मौके से कुछ और बात करेगा, जो है इस मौके से शबे बरात के मौके से आएगा कोई और बात करेगा, आने वाले साल वही आलिम कोई और बात करेगा, फिर और कोई बात करे, रोजाना उसमें इजाफा होता रहता। तो शाबान की 15 तारीख को रोजा रखना दिन में, उसे ईद का नाम देना, ये दोनों गलत है। रोजा रखना क्यों गलत है भाई? शाबान में तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजा रखते थे, तो आप क्यों कह रहे हैं कि गलत है? इसलिए कि आप सिर्फ उसी 15 तारीख को खास कर रहे हैं, आप अपनी तरफ से खास नहीं कर सकते। भाई आप 13, 14, 15, किसी का मामूल है अय्यामे 20 के रोजे रखता है, चांद की 13, 14, 15 तारीख को हर महीने वो रखे, और किसी का मामूल है कि शाबान में पहले से रोजा रख करके आ रहा था वो भी रख ले 15 तारीख को, लेकिन आप खास बताएं कि शाबान की 15 तारीख को रोजा रखना है, उसके लिए दलील दे, ऐसी दलीलें जो ज़ईफ हैं या तो मौजू हैं, मनगढ़ंत हैं, बनाई गई हैं अपनी तरफ से, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात नहीं है, ऊपर से फजीलत बयान करना कि जो ये रोज़ा रखेगा उसका ये हो जाएगा और उसको ये फजीलत मिलेगी, ये सारी बातें शरीयत इस्लामिया से साबित नहीं है। खास सिर्फ 15 तारीख को आप रोज़ा रखेंगे तो ये अमल बिदात कहलाएगा, क्योंकि सहाबा ने सिर्फ 15 तारीख को कोई रोजा नहीं रखा, ये है शरीयत की तालीम। अब इसी में एक और बात आगे, वो ये कि जैसा कि मैंने कहा शाबान की 15वीं रात को हमारे भाई कब्रों की जियारत करने के लिए जाते। अब आप देखें यहां प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो चीज साबित है वो हम नहीं करते, और जब साबित वाली चीजें नहीं करेंगे तो क्या होता है पता है? अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा और बास दीगर सहाबा से साबित है कि जब लोग सुन्नत पर अमल करना छोड़ दें और उसकी जगह बिदात ईजाद कर लें तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसी जैसी सुन्नत उठा लिया करता, उसी जैसी सुन्नत उठा लिया करता। अब शाबान में आप बिदातें लेकर के आए, आप पूरा समाज देखे कि इन बिदातों की वजह से नतीजा क्या हुआ, रोजों की सुन्नत उठ गई। कौन रखता है रोजा शाबान में ज्यादा? इक्का दुक्का कोई रखता हो रखता हो? शाबान में रोजों का एहतमाम है हमारे यहां? आप खुद अपने आप से पूछें, आज 12 तारीख है, कितने रोजे रखे आपने? 12 दिन में एक रोजा भी रखा आपने? नहीं रखा। क्यों? इसलिए कि हमारे समाज में बिदातें आ रही हैं, और जब बिदातें आएंगी तो अल्लाह का कानून अल्लाह सुन्नत को उठा लेगा, अल्लाह सुन्नत को उठा लेगा। तो ये देखें आए दिन नई नई बिदातें पैदा हो रही हैं, उसी में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम, आपने क्या फरमाया, ये दरअसल बात आपको समझाना, कुंतु नहैतुकुम अन ज़ियारतिल क़ुबूरि फ़ज़ूरूहा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को शुरू शुरू में कब्रों की, कब्रस्तान की ज़ियारत करने से मना किया था, बाद में आपने कहा कि देखो मैंने मना किया था, क्यों? इसलिए कि तुम अभी मुसलमान हुए थे, कब्रों की ज़ियारत के लिए जाते तो नुकसान हो सकता था, लेकिन अब मैं इजाज़त दे रहा हूँ, अब जाओ कब्रस्तान की ज़ियारत कर सकते हो। क्यों? फ़इन्नहा तुज़क्किरुकुमुल आखिरा। क्यों? इसलिए कि कब्रों की, कब्रस्तान की ज़ियारत करने से आखिरत याद आती, मौत याद आती है, अल्लाह याद आता है, आखिरत की ज़िंदगी याद आती है, अपनी ज़िंदगी का हम मुहासबा करते हैं, वहाँ जा कर के बुरे से बुरे लोग भी अच्छे बन जाते हैं और कुछ सोचते हैं, गौर व फिक्र करते हैं, अपनी ज़िंदगी में देखते हैं कि उन्होंने क्या अच्छा काम किया, क्या बुरा काम किया, वो उस मैयत को देख करके इबरत हासिल करते हैं कि देखो मुझे भी एक दिन मर जाना है। कब्रिस्तान में मौजूद लोगों को देख करके इबरत हासिल करते हैं कि चाहे कितना ही मालदार, ओहदे वाला, पहुँच वाला हो जाए, एक ना एक दिन इन तमाम लोगों की तरह उसको भी मर जाना है। इसलिए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाज़त दी। हमारा क्या मामला, हम कब्रों की ज़ियारत के लिए जाते हैं? हमारे समाज में किसी का इंतकाल ना हो तो हम कब्रस्तान भी ना जाएं। हमारी ये हालत है, हमारी ये हालत है कि हमारे मुआशरे का, हमारा अपना कोई इंतकाल न कर जाए तो हम कब्रस्तान भी ना जाएं। जबकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गाहे बगाहे कब्रों की ज़ियारत के लिए जाते थे। हमारे भाई दलील क्या देते हैं,
शाबान की 15वीं रात को कब्रिस्तान की ज्यारत के लिए जाते हैं। कहते एक मर्तबा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए थे। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा कहती हैं कि एक दिन मैंने बिस्तर से गायब पाया तो मैं तलाश में निकली तो मैंने देखा कि आप बकी कब्रिस्तान में कब्रिस्तान की ज्यारत के लिए गए हुए हैं। इसको दलील बना लिया लोगों ने कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गए थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान की 15वीं रात देख करके नहीं गए थे। पहली बात तो यह हदीस ज़ईफ़ है जो आप बयान करते हैं। दूसरी बात, मान भी लिया जाए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाबान की 15वीं रात देख करके नहीं गए थे। और तीसरी बात कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल था, आप गाये बगाये कब्रिस्तान जाया करते थे। आप साल भर में सिर्फ शाबान की 15वीं रात को कब्रिस्तान नहीं जाते थे, बल्कि आप कभी उहद के शहदा की कब्रों पर जा करके उनके लिए दुआए मगफिरत करते थे, कभी बकी कब्रिस्तान में चले जाते थे, कभी और किसी कब्रिस्तान में जहाँ कोई सहाबी या कोई जो है सहाबा का इंतकाल हुआ हो, शहीद हुए हो, वहाँ उनकी कब्र हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ चले जाया करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी माँ की कब्र की ज़ियारत की दुआ मांगी अल्लाह से, अल्लाह ने इजाज़त दे दी आपको। तो आप ये कहें कि शाबान की 15वीं रात को जाना चाहिए फ़र्ज़ है, तो ये बिदअत है, ये बिदअत। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सुन्नत है कब्रों की ज़ियारत करना, कब्रिस्तान की ज़ियारत करना, आपके किसी रिश्तेदार का यहीं कुरला के किसी कब्रिस्तान में, जरी मरी के कब्रिस्तान में कोई इंतकाल हो करके वो मदफून होंगे, आप अपने आप से पूछें कभी गए आप उस कब्रिस्तान की ज़ियारत करने के लिए, वहाँ के मय्यितों के लिए दुआए मगफिरत के लिए। ये कितनी अजीबोगरीब बात है कि जो सुन्नत हमारे यहाँ है उस पर हम अमल नहीं कर रहे हैं, लेकिन जो सुन्नत नहीं है, बिदात है, बिदात का तरीका है, उसको हम बड़े धड़ल्ले से हमारा मुआशरा, हमारे मुसलमान भाई अंजाम दे रहे हैं। अच्छा, उस पर कमाल क्या है? कब्रिस्तान क्या है? इबरत की जगह है, नसीहत की जगह है, वहाँ जा कर के इबरत हासिल करनी चाहिए। हमारे भाई क्या करते हैं, उस रात को कब्रों को भी सजाते हैं। आप देखें, खाली मालूमात हासिल करने के लिए आप कब्रिस्तान चले जाएं इस रात को, खुमखुमे वो ऐसी ऐसी लाइटिंग की लगेगा कि कोई शादी है, कोई फंक्शन है, मतलब जिंदगी मौत भी खिलवाड़ बना लिया हमने, कब्रिस्तान को भी हमने जो है मजाक बना लिया, खिलवाड़ बना लिया। भाई वहां जाने वाला क्या नसीहत हासिल करेगा, वहां जाने वाले को फायदा क्या होगा? इस रात में जो आप लेकर के जा रहे, पूरा का पूरा खानदान जा रहा, कुंबा जा रहा, फैमिली जा रही, क्या छोटा क्या बड़ा, क्या बुजुर्ग क्या जो है जवान, सारे लोग, सारे काम का छोड़ करके। अच्छा, बिदात के लिए टाइम निकाल लेता है बंदा, लेकिन सुन्नत और फर्ज के लिए टाइम नहीं निकालता। तब कहेगा बिजी हूं, तब कहेगा ये काम है, लेकिन बिदात जैसे ही बारी आएगी फौरन अमल करने के लिए तैयार। हाँ, अल्लाह की बात है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात है, ऐसा है बुजुर्गों की बात आ गई, चलो जाएंगे। अल्लाह ने क्या कहा कुरान में, वमन याशु अन ज़िक्रिर रहमान, जो अल्लाह की बात से मुंह मोड़ता है, यानी जो अल्लाह की बातों पर अमल नहीं करता, अल्लाह कहते नुकय्यिदु लहू शैतानन फहुव लहू करीन, हम उसके हवाले एक शैतान कर देते, वो उसका दोस्त बन जाता है। और क्या करता है, व इन्नहुम लयसुद्दूनहुम अनिस सबील, वो अल्लाह के रास्ते पर अमल करने से रोकता है, व यहसबून अन्नहुम मुहतदून, और हमारा ये बिदाती भाई समझता है हमसे ज्यादा हिदायत वाला कोई नहीं। जैसे बाज़ ख़वातीन ना थोड़ा बुरका खाली जो है जिस्म पर डाल लेंगे और बाजार में ऐसे चलेंगे कि जैसे लगता है इनसे ज़्यादा जो है मुत्तकी परहेज़गार कोई नहीं है, इनसे ज़्यादा अल्लाह की वलिया कोई नहीं है, ऐसे ही हमारे यहाँ ये बिदात अंजाम देने वाले। क्यों? इसलिए कि शैतान ने इनके आमाल को खूबसूरत बना करके पेश किया, ये जो कर रहे हैं ना उसी को सबसे अच्छा समझते हैं, सबसे अच्छा उसी को समझते हैं, और दूसरे लोगों को गुस्ताख कहते हैं कि ये नबियों को नहीं मानते, बुजुर्गों को नहीं मानते, औलियाउल्लाह को नहीं मानते, सहाबा को नहीं मानते। भाई जिस तरीके पर आप मनवाना चाहते उस तरीके पर हम नहीं मानते, जिस तरीके पर आप मानते उस तरीके पर हम नहीं मानते। कब्रिस्तान की ज्यारत 15 तारीख को रात को, फिर उसके बाद कब्रों को सजाना, कुमकुमे डेकोरेशन करना, सारी चीजें, माफ कीजिएगा, सहाबा का तरीका नहीं था, ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम। अच्छा, इसी में एक और बात, हमारे यहां क्या है, 15 तारीख को रूहों के वापस आने का अकीदा है, रूहों के, इसीलिए तरह तरह के खाने बनाते हैं, रूहें, इसलिए घर को सजाया जाता, खूबसूरत बनाया जाता, रूहें वापस आती। अच्छा, ये उस रात को कब्रिस्तान चले जाते हैं और कब्रिस्तान से रूहें घर चली आती। देखिए, इसे मैं कहता हूं बिदात के सर पैर नहीं होते, सर पैर, ये कब्रिस्तान की जियारत के लिए जाते हैं, वहां से रूहें घर चली आती है, दोनों की मुलाकात नहीं होती, दोनों की मुलाकात नहीं होती। भाई कब मिलोगे और किसके लिए? ये इसीलिए बिदात के सर पैर नहीं होते, बिदात बांझ नहीं होती, कुछ ना कुछ उसमें आता रहता है, और इसीलिए जब बंदा अपनी तरफ
طرف سے کسی چیز کو دین مناتا ہے نا تو وہ لولا لنگڑا دین ہوتا ہے اس کے کہیں پیر نہیں کہیں ہاتھ نہیں کہیں کچھ نہیں کہیں کچھ نہیں لیکن اللہ کا دین 1400 سے زائد کا عرصہ ہو گیا اپنی جگہ قائم ہے جو بات ہے وہ ہے جو بات نہیں ہے وہ نہیں ہے لیکن ہمارے ہاں روحیں واپس آنے کا عقیدہ ہے یہ تو غیر مسلموں کا عقیدہ ہو گیا یہ کافروں کا عقیدہ ہو گیا آواگمن کا عقیدہ ہمارے ہاں جیسے نا کہ کسی کو کسی نے مار دیا تو اس کی روح بھٹکتی رہتی آتما اس کو شانتی نہیں ملتی وہ مارنے کے لیے اپنے قاتلوں کو تلاش کرتی ہے بھٹکتی رہتی ہے وہاں اسی لیے ہمارے آتما آسے بھوت پریت ان چیزوں کا نہ جانے کیسا کیسا تصور ہے ہمارے آواگمن کا عقیدہ ہماری شریعت کیا کہتی ہے ایک بندہ مر گیا نیک ہے اس کی روح علیین میں ایک بندہ مر گیا برا ہے اس کی روح سجین میں اور یہ علیین کیا ہے یہ سجین کیا ہے یہ جاننے کے لیے قرآن مجید کی ایک سورہ سورۃ المطففین جو پارہ نمبر 30 کی ایک سورہ اس کو پڑھیں آپ ترجمے کے ساتھ تفسیر کے ساتھ کچھ کام آپ بھی کریں کچھ کام آپ بھی کریں صرف دنیا نہ کمائیں صرف دنیا کے پیچھے نہ بھاگیں صرف مال نہ کمائیں قرآن پڑھیں قرآن پڑھیں گے قرآن سے جڑے رہیں گے اللہ تعالیٰ آپ کو زیغ سے زلال سے گمراہی سے شیطانی راستوں سے بچائے گا اسی لیے عقل مندوں کی ایک دعا ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ کہ ہمارے رب ہدایت کے بعد ہمارے دلوں کو گمراہی کی طرف نہ موڑ دینا اور ہمیں اپنی طرف سے اللہ رحمت سے نواز دے انک انت الوہاب بے شک تو عطا کرنے والا ہے بے شک تو عطا کرنے والا ہے تو یہ روحوں کے واپس آنے کا عقیدہ یہ اسلامی عقیدہ نہیں ہے یہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم نہیں ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی کسی بھی بات کو شریعت مان کر کے یا شریعت کہہ کر کے نہیں بتایا ہے یہ سب بعد کے لوگوں کی ایجاد ہے کہ اس طرح کے کام وہ انجام دیا کرتے ہیں اچھا پھر اس کے بعد آپ دیکھیں اسی میں ایک اور چیز جو اس موقع سے لوگ اختیار کرتے ہیں یا جس کو مانتے ہیں وہ شب برات جو شعبان کی 15ویں رات ہے جس کو مانتے ہیں لوگ اس میں کہتے ہیں کہ اس رات میں قرآن نازل ہوا اس رات میں قرآن نازل ہوا قرآن نازل ہونے کا عقیدہ جبکہ جو بندہ قرآن نہیں پڑھتا نا تو وہ ایسی باتیں کرے گا جو بندہ قرآن پڑھے گا اس کے لیے بات واضح ہے اللہ نے کیا کہا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن رمضان کا مہینہ وہ مہینہ ہے جس میں قرآن نازل کیا گیا اب رمضان کے مہینے میں قرآن نازل ہوا لیکن رمضان کے مہینے میں کس دن کس رات کس تاریخ کو تو اللہ نے اس کی بھی وضاحت کر دی انا انزلناہ فی لیلۃ القدر ہم نے اس قرآن کو ہم نے لیلۃ القدر میں نازل کیا ہے اب لیلۃ القدر کس میں ہے رمضان میں ہے اور رمضان کے مہینے میں قرآن نازل ہوا اسی لیے دوسری جگہ سورۃ الدخان کی آیت جس آیت سے لوگ استدلال کرتے ہیں کہ قرآن شب برات میں نازل ہوا اور اس کو لیلۃ مبارکہ کہتے انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ ہم نے اس قرآن کو مبارک رات میں نازل کیا اب ایک طرف اللہ نے اس رات کو لیلۃ القدر کہا ہے دوسری طرف لیلۃ مبارکہ کہا ہے اور بیچ کی بات فائنل ہے کہ قرآن رمضان کے مہینے میں نازل ہوا اب رمضان کے مہینے میں جو نازل ہوا اس کا نام کیا اس رات کو جو نازل ہوا جس میں قرآن وہ لیلۃ القدر ہے یا لیلۃ المبارکہ تو یہ بات بھی واضح ہے کہ قرآن لیلۃ القدر میں نازل ہوا اور لیلۃ القدر رمضان میں ہے تو پھر یہ لیلۃ مبارکہ کیا ہے یہ لیلۃ مبارکہ یعنی مبارک رات اسی لیلۃ القدر کا ایک نام ہے اسی لیلۃ القدر کا ایک نام جیسے ایک بندے کے کئی ایک نام ہوتے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 5 نام ہیں ہم صرف محمد کہیں گے صلی اللہ علیہ وسلم تبھی آپ مانیں گے کہ ہم رسول کا تذکرہ کر رہے ہیں احمد کہیں گے تو نہیں مانیں گے آپ عاقب کہیں گے تو نہیں مانیں گے حاشر کہیں گے تو نہیں مانیں گے ماہی کہیں گے تو آپ نہیں مانیں گے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 5 نام تھے محمد احمد عاقب حاشر ماہی یہ 5 نام تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تو اگر ہم یہ 4 نام لیں گے تو آپ نہیں مانیں گے کہ ہم اسی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ کر رہے ہیں مانیں گے آپ ایسے ہی رمضان کی جس رات میں قرآن نازل ہوا اس کا ایک نام لیلۃ القدر ہے کیونکہ اس میں فیصلے ہوتے ہیں اس کا ایک نام لیلۃ مبارکہ ہے مبارک رات کس حساب سے اللہ نے کیا کہا یہ رات کیسے مبارک ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر شب قدر کی عبادت 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ایک رات مکمل آپ عبادت کر لیں آپ کو 83 سال اور 4 مہینے 4 منتھس کا ثواب ملتا ہے آپ کو 83 اتنی تو آپ کی عمر نہیں ہوگی
इतनी आपकी उम्र नहीं होगी जो रमजान में आप फिर जो है कई बार ये बातें सुनेंगे। तो हमारे भाई ये कहते हैं कि ये जो कुरान नाजिल हुआ ये शबे बरात में, जो शाबान की 15वीं रात है, इसमें नाजिल हुआ। दलील के लिए सूरतुद्दुखान पेश करते हैं, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिन मुबारका, कि हमने इसको मुबारक रात में नाजिल किया। जबकि ये सिर्फ लोगों को गुमराह करने की एक बात है, लोगों के दिमाग को फेरने की एक बात, अवाम नहीं जानती है। उलमा आते हैं जो चाहते बयान करते, भाई आप कुरान खुद पढ़ो ना, आप खुद पढ़ो, ये दलील उठाओ सूरतुल बकरा की जो मैंने आयत आपके सामने पढ़ी 185 नंबर की, आप जो है सूरतुल कद्र पढ़ो, इन्ना अंजलनाहु फी लैलतिल कद्र, सूरतुल दुखान का इब्तिदाई हिस्सा आप पढ़ो, आपके लिए खुद वाज़े होगा कि कुरान अल्लाह ने कब नाजिल किया। और याद रहे ये कुरान जो था ना लौहे महफूज में था, फी लौहे महफूज अल्लाह ने जिक्र किया, बल हुआ कुरान मजीद फी लौहे महफूज, ये लौहे महफूज में था जो अल्लाह के पास है। अल्लाह ने रमज़ान के महीने में शब कद्र में लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर इस कुरान को नाजिल किया, ये जो आसमान हमें दिखाई देता है। फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ने 22 से 23 साल की मुद्दत में हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम के ज़रिए जैसे जैसे ज़रूरत पड़ी वैसे वैसे अल्लाह ने कुरान की आयतों को नुज़ूल किया। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से जब आपकी वफ़ात हुई, आप गए, तो उससे पहले मुकम्मल कुरान नाजिल हो चुका था, जिसकी सबसे पहली आयतें इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, ये 5 आयतें नाजिल हुई थी, और सबसे आखिरी आयत सूरतुल बकरा की आयत नंबर 281 नंबर की आयत नाजिल हुई, वत्तकू यौमन तुरजऊन फीही इलल्लाह थुम्मा तुवफ्फा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत वहुम ला युज़लमून। ये है कुरान और उसके नाजिल होने का तरीका। कुरान 2 मरतबा नाजिल हुआ, 1 मरतबा लोहे महफूज से आसमान दुनिया पर रमज़ान में शब कद्र में, और दूसरी मरतबा मुकम्मल 22 से 23 साल में जब जब जैसे जैसे ज़रूरत पड़ी प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अल्लाह ने जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम के ज़रिए कुरान को नाजिल किया। इसीलिए अल्लाह ने कहा सूरतुश्शुअरा में, वइन्नहु लतंज़ीलु रब्बिल आलमीन, ये कुरान रब्बुल आलमीन की तरफ से नाजिल किया गया है। नज़ल बिही रूहुल अमीन, जिसको लेकर के कौन आए, अर रूहुल अमीन यानी जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम। कहाँ ये कुरान नाजिल हुआ, अला कल्बिका, ए प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके दिल पर ये कुरान नाजिल करने का मकसद क्या है, लितकून मिनल मुंदिरीन, ताकि आप इस किताब के जरिए लोगों को डराएं। ये किताब किस जबान में है, बिलिसानिन अरबी मुबीन, वाज़ह अरबी जबान में कुरान। अल्लाह ने खुद कुरान के जरिए कुरान का इंट्रोडक्शन कराया, तो हमें जो हकीकत है वो समझना चाहिए। आए दिन लोग क्या कहते हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, किस तरह की बातें कर रहे हैं, और समाज में बिदातें किस तरीके से फैलाते हैं, हमें सच्चाई और हकीकत जानने की कोशिश करना चाहिए और दीन की उन्हीं बातों पर अमल करना चाहिए जो बातें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं, जो काम सहाबा ने किया, जो काम सलफ़े सालेहीन ने किया। पैगाम मैं सिर्फ आपको बस इतना देना चाहता हूँ कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर सुन्नत को इख्तियार करें, सुन्नत को लाजिम पकड़ें। सुन्नत क्या है, बिदात क्या है, इन दोनों को पहचानें और सुन्नत को अपनी ज़िंदगी में इख्तियार करें, इसलिए कि सुन्नत पर अमल करने में ही नजात मिलने वाली है। प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका छोड़ेंगे, कहीं अजाब आएगा, कहीं सजाएं आएंगी, कहीं कोई फितना आएगा, कोई आजमाइश आएगी, और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को, तरीक़े को इख्तियार करेंगे, अल्लाह आपसे मोहब्बत करेगा, आपके गुनाहों को माफ़ करेगा। इसीलिए अल्लाह ने कहा कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिउनी युहिब्बुकुम अल्लाह वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, कह दीजिए अगर अल्लाह से मोहब्बत है तो मेरी इत्तबा करो, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेगा, तुम्हारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। और अगर हमने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीक़ा छोड़ा, बिदातों का काम अंजाम दिया, तो हमारे आमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे। अल्लाह ने कहा ऐ ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, वला तुबतिलू अमालकुम, अपने आमाल को बर्बाद न कर दो। इस पूरे खुतबे का खुलासा निचोड़ यही है कि अकीदा रखें, दीन मुकम्मल है, इसी दीन को इख्तियार करें, इसी दीन को माने, और दीन को मानने में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और आपके तरीक़े को लाजिम पकड़ें, हर किस्म की बिदात से अपने आप को बचाएं, इसलिए कि चाहे वो बिदात सैया हो, बिदात हसना हो, हर तरह की बिदात गुमराही है और हर गुमराही आपको जहन्नम में लेकर के जाने वाली है। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह हम सभी को कुरान और हदीस की बातों को लाजिम पकड़ने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल और मुकम्मल इत्तबा करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह
अल्लाह रब्बुल आलमीन समाज के अंदर मौजूद बिदअतों खुराफात रसूम और रिवाज से हम सभी को हत्तल इम्कान बचने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें सहाबे किराम का मनहज अपनाने की तौफीक अता फरमाए और हमारे दरमियान जो बीमार हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन उन सभी को शिफाए कामिला आजला अता फरमाए। जो किसी तरह की मुसीबत में तकलीफ़ में मुब्तला हैं अल्लाह उन तमाम लोगों की मुसीबतों को दूर फरमाए। जो कर्ज़दार हैं अल्लाह उनके कर्ज़ की अदायगी की सबील पैदा फरमाए। अल्लाह हमारे घर की ख़वातीन की हिफाजत फरमाए, हमारी माओं, हमारी बहनों, हमारी बेटियों और हमारे नौजवानों की अल्लाह रब्बुल आलमीन हिफाजत फरमाए। हमारे इलाके की, हमारे शहर की, हमारे मुल्क की अल्लाह रब्बुल आलमीन हिफाजत फरमाए। और कल तक जो हमारे दरमियान ज़िंदा थे आज नहीं हैं अल्लाह अगर वो ईमान वाले थे तो उनकी मग़फ़िरत फरमा, उनकी कब्रों को नूर से भर दे, उनके लिए जन्नत की खिड़कियाँ खोल दे और उन्हें जन्नतुल फ़िरदौस में दाखिला नसीब फरमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सभी को जब तक दुनिया में ज़िंदा रखे इस्लाम और ईमान पर ख़ातिमा हो तो ख़ातिमा बिल खैर हो। वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए ज़रिया नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।